भाई जब भी हम लोग रेलवे में फर्स्ट एसी या सेकंड एसी में सफर करते हैं तो वहाँ पे हमें चादर कंबल और नैपकिन दिया जाता है। तो क्या ये चादर कंबल और नैपकिन को हम घर ला सकते हैं? तो आइए इसका रूल जानते हैं। तो ये चादर कंबल और नैपकिन जो हमें मिलती है इसे कई लोग घर ले जाना पसंद करते हैं। क्यों? क्योंकि टिकट इतनी महंगी ले रखी है तो इसके पैसे भी तो वसूलने हैं ना। पर आपको ऐसा नहीं करना चाहिए क्योंकि इसकी वजह से रेलवे को नुकसान होता है। और कभी आप गलती से इसे ले भी आए हैं तो अच्छे आदमी बनकर आरपीएफ में से जमा करवा सकते हैं। और रेलवे द्वारा दी गई खाने की सामग्री के अलावा आप कुछ भी बाहर ले जा नहीं सकते। तो इस इन्फॉर्मेशन को अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।